दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको दो बातें बता देता हूँ। पहला तो K8 माइक हर मोबाइल को सपोर्ट नहीं करता। इसके लिए आपको देखना पड़ेगा मॉडल के हिसाब से कि आपके मॉडल को सपोर्ट करता है नहीं करता। ओपन कैमरा ऐप के साथ ये वैसे ही माइक ज्यादातर फोन्स को सपोर्ट कर देते। तो अगर आप इनबिल्ट कैमरा ऐप से वीडियो बनाना चाहते हैं, लेने से पहले चेक कर लीजिएगा कि आपके फोन को सपोर्ट करता है कि नहीं। जैसे मेरा रियलमी का फोन है, इसमें जो है इसका सपोर्ट नहीं है। इसके लिए मैं ओपन कैमरा ऐप के साथ इसको यूज कर सकता हूँ, लेकिन इनबिल्ट कैमरा ऐप से इसको यूज नहीं कर सकता K8 माइक को। दूसरा, मैंने इसका जो साउंड सुना था ना रिव्यूज में, वैसा साउंड नहीं है। इसलिए मैं आपको एडिटेड और अनएडिटेड दोनों तरह की ऑडियो सुनाऊंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों, ये मेरे पास है K8 माइक जो 500 रुपीज के आसपास आता है, और इसका मैं टेस्ट कर रहा हूँ साउंड कैसा आ रहा है। और मैं इससे दूर जा रहा हूँ, कितने दूर तक साउंड कैच करेगा। मैं पार्क में हूँ, यहाँ साइड में रोड है, यहाँ पे गाड़ियां वगैरह चल रही है, और ये मेरा छोटा सा अंशु। और इसको चलता हूँ, कितना पूरा चलेगा बताओ। 1 2। दोस्तों, पहले ना मैंने माइक बहुत दूर लगा रखा था, मतलब बहुत पास लगा रखा था, तो मुझे लग रहा है कि साउंड बहुत ज्यादा आ रही थी, डिस्टॉर्शन वगैरह आ रहा था। तो मैंने माइक को थोड़ा नीचे लगा दिया है। पहले मेरा माइक यहाँ था तो अजीब आवाज आ रही थी, अब मैंने माइक को यहाँ लगा दिया, जिससे कि डिस्टॉर्शन वगैरह कम आए। और अब मेरा साउंड कैसा लग रहा है, K8 से साउंड कैसा लग रहा है। और मैं थोड़ा दूर जाता हूँ, अब बताइए साउंड कैसा लग रहा है। और दूर क्या, अब आपको साउंड कैसा लग रहा है पास से, इसको थोड़ा अब बताओ K8 से मेरा साउंड कैसा आ रहा है। साउंड कैसा आ रहा है, मैं पीछे मुड़ा तो साउंड कैसा आ रहा है। अब मैं इतनी दूर आ गया हूँ, लगभग 30-35 कदम दूर हूँ मैं, मेरा साउंड कैसा आ रहा है। और मैं इससे भी दूर जाता हूँ, अब मेरा साउंड कैसा आ रहा है। अब मैं काफी ज्यादा दूर आ गया हूँ, कम से कम 40 कदम दूर आ गया हूँ, और इससे पीछे जंगल झाड़ी है, तो इतनी दूर से तो वीडियो बनाएगा नहीं वैसे, पर वैसे भी साउंड आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है। मैंने कहा था, मैंने माइक ऊपर लगाया था तो डिस्टॉर्शन आ रही थी, अब मैंने नीचे लगा दिया है ताकि डिस्टॉर्शन ना आए। और एक बार अंशु को भी 15 अगस्त की शुभकामनाएं। ये पतंग उड़ाए, और ये पतंग क्यों उड़ाऊंगा, वहीं पे तो पतंग रखा है, बोला बोला पड़ ये हाँ हाँ, तो वो उड़ाएगा पतंग। ये देखो यहाँ रखा। ठीक है। अगली वीडियो में तब तक के लिए